जब भी कोई बच्चा मिसबिहेव करता है तो उसे ठीक करने के लिए हम खुद उसके साथ मिसबिहेव करते हैं और बच्चे को इस तरह ट्रीट किया जाता है जैसे उसके साथ कोई लड़ाई हो। हम फौरन से आवाज़ बुलंद करते हैं और कभी कभी उसे मारना भी शुरू करते हैं। हम ये नहीं समझते कि बच्चे की हर नो के पीछे और हर क्राइंग के पीछे कोई ना कोई सॉलिड रीज़न ज़रूर होता है। बच्चों के पास अक्सर वो वर्ड्स नहीं होते जिसकी वजह से वो अपनी फ्रस्ट्रेशन, फियर और नीड को जाहिर करे, बल्कि उनका बिहेवियर ही उनकी लैंग्वेज होती है। और हमारा रिस्पॉन्स बच्चे को ये बावर कराता है कि वो हमारे पास सेफ है या नहीं, वो हमारे ऊपर ट्रस्ट कर सकता है या नहीं। इसके बजाय हम ये समझने की कोशिश करें कि वाई माई चाइल्ड इज बिहेविंग लाइक दिस, या व्हाट इज माई चाइल्ड ट्राइंग टू टेल मी, और पेशेंस और एम्पैथी दिखाए। इसके बजाय हम गुस्सा कर जाते हैं क्योंकि उनकी वॉइस हमें शोर से ज्यादा नहीं लगता। दरअसल इसी में ही बच्चे सब कुछ बयां करते हैं और इसी में ही बच्चे की इमोशनल ग्रोथ, ब्राइटर फ्यूचर और ट्रस्ट छुपी है।